छींक के आदाब। जब छींक आए तो सर झुकाकर मुंह छुपा लीजिए और आवाज हल्की रखिए। छींक आने पर अल्लाह अज़्ज़ा व जल का शुक्रिया अदा करते हुए बुलंद आवाज से अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफें अल्लाह अज़्ज़ा व जल के लिए हैं, कहिए। सुनने वाला जवाब में यरहमुकल्लाह, यानी अल्लाह अज़्ज़ा व जल आप पर रहम फरमाए, कहें। फिर चीखने वाला यग़फ़िरुल्लाहु लना व लकुम, कहे, यानी अल्लाह अज़्ज़ा व जल हमारी और आपकी मग़फ़िरत फरमाए। सुनने वाले को चाहिए कि आमीन कह ले अगर काफिर को छींक आए। अगर गैर मुस्लिम को छींक आए और उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा तो जवाब में यहदीकल्लाह, यानी अल्लाह अज़्ज़ा व जल तुझे हिदायत दे, कहना चाहिए। खुतबे के दौरान और नमाज पढ़ते वक्त किसी की छींक का जवाब नहीं देना चाहिए।